वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख सकते हैं कि आज मेरी हालत थोड़ी अजीब हुई हुई है। इट्स बिकॉज ऑफ द फ्लू और जो भी वायरल इन्फेक्शन आजकल हुआ है, कफ, फ्लू, व्हाटएवर इट इज़। सो हाँ, इस टाइम मैं आई हुई थी थोड़ी ग्रॉसरी करने के लिए बिकॉज आई हैव डिसाइडेड टू मेक अ सूप। जो इस तरह का सूप होगा बेसिकली कि आपका एनर्जी लेवल्स भी मीट हो जाएंगे और आपको वीकनेस भी नहीं होगी। बिकॉज़ यूजुअली जब हमें फ़्लू होता है तो हमारा कुछ खाने पीने का दिल नहीं करता। सो आई विल ट्राई टू मेक समथिंग कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी और फ्लेवर्स भी इसमें माइल्ड होंगे। सो मैं अभी घर जाके वो रेसिपी बनाऊंगी अपने लिए, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए भी रिकॉर्ड कर लूँ। तो अगर आपके घर में भी कोई इस किस्म का पेशेंट है या अगर आप ही पेशेंट हैं तो आप भी इसको आसानी से बना सकते हैं। सो स्टे ट्यून्ड एंड वॉच कंप्लीट रेसिपी। और इस रेसिपी की सबसे अच्छी बात यह है कि मैं इसके अंदर वही चीज़ें इस्तेमाल करती हूँ जो घर पे इजीली अवेलेबल होती हैं। लाइक आपको एक्स्ट्रा से कुछ ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आम सी चीज़ें होती हैं जो हर घर में मौजूद होती हैं, तो आप इसको आराम से बना सकते हैं। तो मैंने नूडल्स भी ले लिए हैं, कनौर के चिकन नूडल्स, और साथ मैंने लिया है कैनन्स का चिकन टेम्पोरा जिसको हम एयर फ्राई करके खाएंगे। इससे मैं लूँगी थोड़ी सी फ्रेश सब्ज़ी, गाजर और मटर। सब्ज़ी ले ली है और अब मैं जा रही हूँ घर और फिर मैं बनाऊँगी सूप और आप लोगों के साथ करूँगी शेयर। तो ये मैंने 2 कप्स पानी लिया था। इसमें मैंने 2 चिकन की बोटियाँ डाली हैं, हड्डी वाली, सिर्फ इसलिए ताकि इसका स्टॉक निकल आए। उसके अलावा मैंने आधा प्याज लिया है, एक छोटा पीस जो है वो जिंजर का लिया है, साबित काली मिर्च ली हैं आप देख सकते हैं, और साबित 2 लौंगे मैंने डाली है। लौंग और काली मिर्च इसलिए डाली है और जिंजर क्योंकि ज़ुकाम में इन तीनों चीज़ों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। आपकी जो नेज़ल कैविटी होती है उसमें किसी भी किस्म की ब्लॉकेज होती है तो वो जिंजर और लौंग जो है ना वो बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती है। तो अब मैं इसको पकने दूँगी यहाँ तक कि चिकन जो है वो गल जाए और थोड़ा अच्छा स्टॉक जो है वो इसका बन जाए। फिर हम इसको छान लेंगे और फिर मैं आपके साथ जो है बाकी की वीडियो शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैं अपने टेम्पोरास जो है वो एयर फ्राई करने के लिए रख रही हूँ। 20 मिनट्स के बाद मैं इनको निकाल लूँगी और 10 मिनट्स के बाद मैं इनकी साइड चेंज करूँगी। तो चिकन जो है वो ऑलमोस्ट गल गया है, हमारा स्टॉक अच्छा खासा निकला है। अब मैं इन सबको स्ट्रेन कर लूँगी और सिर्फ जो पानी है वो इस पैन में रहने दूँगी। उसके अलावा मैं सब कुछ इसमें से निकाल लूँगी। चिकन को जो है वो आप बाद में यूज़ कर सकते हैं इसके ऊपर से रिमूव करके। फॉर नाउ इसमें से हर चीज़ निकाल लें। इसके अंदर शामिल कर दूँगी सब्ज़ियाँ। ये मेरे पास गोभी है, गाजर और शिमला मिर्च। थोड़ी सी मैं ऐड करूँगी इसमें हरी मिर्च, बिकॉज़ हरी मिर्च से बहुत अच्छा स्वीट एंड सॉर फ्लेवर आता है। थोड़ा सा मैं डालूँगी कॉर्न्स। इट्स योर चॉइस, अगर आपको कॉर्न्स पसंद है तो आप डाल लें, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं ऐड करूँगी इसमें चिकन कनौर नूडल्स। इसका पूरा केक जो होता है नूडल केक, तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और जो इसका स्पाइस मिक्स होता है वो हम डालेंगे एंड पे। अब लिड से कवर कर दें इसको और थोड़ी देर के लिए पकने दें। अब थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगी काली मिर्च, क्योंकि काली मिर्च वैसे भी बहुत अच्छी होती है, स्पेशली व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम फ्लू। इसमें डाल दूँगी कनौर का मिक्स। उसके बाद हम नमक चखेंगे, अगर नमक की ज़रूरत होगी तो फिर हम ऐड करेंगे, अदरवाइज़ इसकी ज़रूरत नहीं है। अब जाएगा इसमें थोड़ा सा सोया सॉस, थोड़ा सा इसमें जाएगा सिरका, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी और ऐड किया है क्योंकि मिर्चें थोड़ी ज़्यादा हो गई थी ग्रीन चिलीज़ की वजह से।
बस अब इसके अंदर मैंने 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर घोला हुआ है वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करेंगे हम, हल्का सा बस इसको गाढ़ा करना है बस। अब आप देख सकते हैं कि सूप जो है वो पक के गाढ़ा हो गया है। ऑलमोस्ट इससे ज़्यादा गाढ़ा मैं नहीं करूँगी, इतना काफ़ी है। अब बस मैं इसके अंदर डालूँगी एक बीट किया हुआ एग, और आपने अंडा डालते ही जो है उसको हिलाना नहीं है, बल्कि आपने थोड़ा देर डाल के इसको ऐसे छोड़ देना है, ऐसे। ठीक है जी। सो यू कैन सी द टेक्सचर ऑफ एग, और हर चीज़ कितनी अच्छी लग रही है। तो ये जी हमारा सूप बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको खाएंगे टेम्पोरास के साथ, वो भी ऑलमोस्ट हो गए होंगे। तो चलिए जी इसको ट्राई करते हैं। मेरे टेम्पोरास भी रेडी हैं और मेरा सूप भी रेडी है, तो हम इसको ट्राई करते हैं। बहुत अच्छा है, बहुत माइल्ड सा है, इसमें कोई ज़्यादा स्पाइसेस नहीं है, एंड इट इज़ ईजी टू ईट। ना ही गले में लग रहा है और ना ही ऐसे जिसमें कोई स्पाइसेस हैं। तो ये थी जी आज की मेरी वीडियो। आई रियली होप कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप सिर्फ इसको ज़ुकाम में ही नहीं, बल्कि आप इसको एज अ वेट लॉस मील भी खा सकते हैं, डिनर में, लंच में, जब भी आपका दिल करे, क्योंकि वैसे भी आजकल सर्दियाँ, और सर्दियों में सूप से भला अच्छी चीज़ और क्या हो सकती है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। अल्लाह हाफिज़।